एक्टर गोविंदा के पैर में लगी गोली, अलमारी में रिवॉल्वर रखते वक्त हुआ मिसफायर। डॉक्टरों ने निकाली है गोली, गोविंदा की हालत खतरे से बाहर। टीना आहूजा ने अस्पताल पहुंचकर गोविंदा से की मुलाकात, कहा गोली लगने के बाद पापा का ऑपरेशन हुआ, डॉक्टरों की निगरानी में है पापा। गोविंदा ने अस्पताल से जारी किया ऑडियो मैसेज, बोले गलती से चल गई थी गोली, अब मैं खतरे से बाहर हूं, सबकी प्रार्थनाओं के लिए धन्यवाद। सीएम एकनाथ शिंदे ने अस्पताल में भर्ती गोविंदा से फोन पर की बातचीत, मुख्यमंत्री ने जाना अभिनेता का हालचाल। गोविंदा गोलीकांड की जांच के लिए अस्पताल पहुंची क्राइम ब्रांच की टीम, 24 घंटे आईसीयू में रहेंगे गोविंदा, घर पर मौजूद लोगों से भी पूछताछ करेगी पुलिस। एक्टर गोविंदा के पैर में लगी गोली, अलमारी में रिवॉल्वर रखते वक्त हुआ मिसफायर। डॉक्टरों ने निकाली है गोली, गोविंदा की हालत खतरे से बाहर। टीना आहूजा ने अस्पताल पहुंचकर गोविंदा से की मुलाकात, कहा गोली लगने के बाद पापा का ऑपरेशन हुआ, डॉक्टरों की निगरानी में है पापा। गोविंदा ने अस्पताल से जारी किया ऑडियो मैसेज, बोले गलती से चल गई थी गोली, अब मैं खतरे से बाहर हूं, सबकी प्रार्थनाओं के लिए धन्यवाद। सीएम एकनाथ शिंदे ने अस्पताल में भर्ती गोविंदा से फोन पर की बातचीत, मुख्यमंत्री ने जाना अभिनेता का हालचाल। गोविंदा गोलीकांड की जांच के लिए अस्पताल पहुंची क्राइम ब्रांच की टीम, 24 घंटे आईसीयू में रहेंगे गोविंदा, घर पर मौजूद लोगों से भी पूछताछ करेगी पुलिस। न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर खबरों की ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।